आए व्हाट्सएप गाइस, गुड मॉर्निंग। और लोंडो कैसे हो फिर? आज आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से हमारे हो गए पूरे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट। तो भाई बहुत खुशी मिल रही है कि हमारे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए फिलहाल। और आज तो फिलहाल अपना टायर का प्रॉब्लम है, आज हम चेंज कराएंगे अपना टायर। पिछला टायर बहुत दिन से पंचर चल रहा है, तो पेमेंट भी आ चुका था, तो मैंने सोचा कि भाई अपना पिछला टायर चेंज करा दिया जाए। चलते अभी अब आएगा, फिर भाई बोलेगा क्या बोलते पब्लिक। मॉर्निंग मॉर्निंग, जय भीम। तो अभी हम लोग निकलते हैं अपने ऑफिस की। देखो वही बात कर रहे हैं भाई, तुम्हारे चैनल पे 1K कंप्लीटेड हो गए। मैंने बोला 1K 37। आप लोग कैसे सपोर्ट रहेगा ना, तो भाई ये 1K क्या है, 1 मिलियन भी कुछ नहीं है अपने लिए। क्या बेशक ना, मोहब्बत। हाँ, आप सबका मोहब्बत रहेगा। सपोर्ट करो थोड़ा भाई को, भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो भाई, आप लोग की मदद से आगे बढ़ने गए। चलो फिर मिलते हैं, अपने टायर चेंज करेंगे, फिर ऑफिस में मिलते हैं। बाय बाय। अभी फिलहाल टायर की ओपनिंग चालू है, और ये टायर हम लोग लगवाने वाले अपने गाड़ी के अंदर। इसका मॉडल है 12-10-2008, 12-17-8। काय का आश्रम बे बहन चोद। टायर तो एकदम फिलहाल अपना टकला हो ही चुका है। अभी अपन नया टायर लगवा के देखने वाले कैसा है। देखो वही बात कर रहे हैं भाई, तुम्हारे चैनल पे 1K कंप्लीटेड हो गए। मैंने बोला 1K 37। आप लोग कैसे सपोर्ट रहेगा ना, तो भाई ये 1K क्या है, 1 मिलियन भी कुछ नहीं है अपने लिए। क्या बेशक ना, मोहब्बत। हाँ, आप सबका मोहब्बत रहेगा। सपोर्ट करो थोड़ा भाई को, भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो भाई, आप लोग की मदद से आगे बढ़ने गए। चलो फिर मिलते हैं, अपने टायर चेंज करेंगे, फिर ऑफिस में मिलते हैं। बाय बाय। बनाया भाई कितना 900 कितना 1100। और सब फिलहाल गाड़ी तो यहीं पे खड़ी है। पागल, ये सब नहीं बोलने का, लोग का कमाई रोजी रोटी है। मैं वो बोला टायर आए। देखो देखो चुतियापा, देखो दोनों जन का। बना रहे ब्लॉग बना ना। अभी फिलहाल नया टायरिंग फिटिंग का काम चालू है। व्हाट्सअप गाइस, फिलहाल हम पहुंच गए अभी घर पे। जस्ट घर पे पहुंच ही रहे, अपना हेलमेट यहाँ पे है। अभी जस्ट घर पे पहुंच रहे हैं। अभी फिलहाल हम चलते हैं घर पे। और हमको टायर पड़ गया टोटल 2800 रुपये में। और हमने ऊपर बप्पा का मूर्ति भी निकलवाया है, प्रिंट करवाया है बप्पा का मूर्ति भी। वो 50 रुपये में पड़ा, और इसके बाद टायर 2800 रुपये में टोटल पड़ गया। और उसकी फिटिंग चार्जेस लग गए जो टोटल 2900 रुपये, मतलब वो फिटिंग चार्जेस 100 रुपये लगा है उसने, लेबर चार्जेस लगा दिया। क्या वो आपने देखा रहेगा, वो वहाँ पे गणपति बप्पा का मुंडी पे पुराना स्टिकर हो गया था, तो वो स्टिकर हमने चेंज करवाया है। और मिलते हैं भाई, बाय बाय। नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं। फिलहाल आप सभी के साथ नेक्स्ट ब्लॉग में ऐसे हमको सपोर्ट और प्यार बरसाए रहना। हमारे 1111 सब्सक्राइबर हो गए हैं। तो गाइस मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय, तब के लिए बाय बाय, गुड नाइट।